नारायण तकबीर, नारायण रिसालत, नारायण रिसालत, नारायण रिसालत, उलमाए अहले हक जिंदाबाद, उलमाए अहले सुन्नत जिंदाबाद, उलमाए अहले सुन्नत जिंदाबाद। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। حامدا ومصليا ومسلما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن صدق الله المولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والموقنين والمطمئنين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي صلى الله عليه وسلم يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آل سيدنا نبينا مولانا محمد كما تحب وترضى بأن تصلي عليه الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نور الله وعلى آلك وأصحابك يا خير خلق الله. मुसलमानों मुबारक हो, माहे रमज़ान आया है। मुसलमानों मुबारक हो, माहे रमज़ान आया है, तुम्हारी मग़फ़िरत के लेके ये सामान आया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये वो माहे मुकद्दस है, ये वो माह मुकद्दस है जो रहमत ही रहमत है। सुभान अल्लाह। सोई किस्मत जगा लो, मुज़दाए ज़ीशान आया है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये वो प्यारा महीना है जो बरकत का खजीना है। सुभान अल्लाह, बेशक। ये वो प्यारा महीना है जो बरकत का खजीना है, हर तरह की बरकतें। सुभान अल्लाह, बेशक। जिंदगी में बरकत, इल्म में बरकत, दौलत में बरकत, औलाद में बरकत, हर तरह की बरकतें मुराद है, और जज्बाए ईमानी में भी बरकत। सुभान अल्लाह। शायर फरमाते हैं, ये वो प्यारा महीना है जो बरकत का खजीना है, जो दिल मुर्दाते उनमें भी जज्बाए ईमान आया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बेशक, बेशक। हम दो सलात के बाद नहायत काबिल एहतराम ज़ीवकार हाज़रीन किराम, अरसाए दराज कहूँगा तो गलत नहीं होगा, अरसाए दराज के बाद फिर हाजिर हुआ हूँ आपकी इस महफिल में। जज़ाकअल्लाह, जज़ाकअल्लाह। और वो भी रमजान मुबारक की पहली रात। सुभान अल्लाह, बेशक, सुभान अल्लाह। रमजान मुबारक का महीना है और आगाज में है, अभी ही तो पहली तरावी पढ़ के हाजिर हुए हैं और जमा हुए हैं। सुभान अल्लाह। रहमत ही रहमत है, बरकत ही बरकत है। रमजान मुबारक के हवाले से कुछ गुफ्तगू करूं, अर्ज करूं। जामे माना एक हदीस को तमहीदन अर्ज करते हुए आगे चलूँगा, जिसको अल्लामा इमाम इब्ने खुज़ैमा ने अपनी सनद सही के साथ अपनी सही में और इमाम बैहकी ने अपनी शुआबुल ईमान के अंदर और अल्लामा अल मुंज़री ने त
ترغیب و ترہیب کے اندر فرماتے ہیں, روایت ہے حضرت ابو مسعود الغفاری سے, ابو مسعود الغفاری رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں, سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذات یوم واہل رمضان, ایک دن میں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے, اور وہ دن کون سا دن تھا؟ واہل رمضان, رمضان کا ہلال طلوع ہو چکا تھا, سبحان اللہ, یعنی آج کا دن اور آج کی رات تھی. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, اور ابو مسعود الغفاری روایت فرماتے ہیں کہ لو يعلم العباد ما رمضان, لو يعلم العباد ما رمضان لتمنت الأمة لتمنت أمتي أن يكون السنة كاملة, او كما قال علیہ الصلاۃ والسلام, آقا فرماتے ہیں اگر رمضان میں کیا ہے, رمضان کیا ہے, رمضان کی برکتیں کیا ہے, رمضان کی رحمتیں کیا ہے, رمضان کی عظمت شان کیا ہے, یہ اگر جان لیتے تو میری امت لتمنت امتی, میری امت یہ تمنا کرتی اللہ کے دربار میں کہ سنتن کاملہ, ان یکون سنتن کاملہ, کہ پورا سال ہی رمضان ہو جائے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اس میں آقا فرماتے ہیں جتنا بھی پہچانو رمضان کو پہچان نہ سکو گے, ورنہ یہ نہیں فرماتے, لو یعلم العباد نہیں فرماتے, کسی کے ذریعہ رمضان کے برکات اور رحمت کو پورے طور پہ پہچاننا ممکن نہیں ہے. جہاں تک آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ فرمایا, قرآن مجید فرقان حمید میں آیا ہے, اس کے مطابق ہم جو جانتے ہیں ان کے عطا کرنے سے اس میں سے دو چار باتیں کروں گا, اور بڑے اختصار کے ساتھ موضوع کو میں سمیٹ لوں گا. اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید فرقان حمید میں رمضان المبارک کا پہچان قرآن سے کروایا ہے. فرماتا ہے شہر رمضان الذی, رمضان کا مہینہ جو, الذی, یہ تعارف کے لیے پہچان کے لیے آگے والا جملہ آ رہا ہے, شہر رمضان رمضان کا مہینہ, الذی وہ رمضان کا مہینہ جس میں قرآن کو نازل کیا, شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, قرآن کو اس میں نازل کیا. تو قرآن کو رمضان میں بڑی برکتیں ہیں, بہت سارے واقعات ہیں, شب قدر بھی ہیں اور جناب عالی رمضان کے روزے بھی ہیں, تو رب تبارک و تعالیٰ یہ فرما سکتا تھا کہ رمضان وہ مہینہ ہے جس میں روزہ ہے, روزے رکھتے ہیں مسلمان, رمضان وہ مہینہ ہے جس میں شب قدر ہے, رمضان وہ مہینہ ہے جس میں حضرت خدیجۃ الکبریٰ کے یوم وصال ہے, خاتون جنت کی یوم وصال ہے, مولا کائنات کی یوم شہادت ہے, رمضان وہ مہینہ ہے, رمضان وہ مہینہ ہے, بہت ساری باتیں تھی, مگر رب نے فرمایا رمضان وہ مہینہ ہے جس میں ہم نے قرآن کو نازل کیا. اس انداز بیان کو لے کے اسلوب قرآنی پہ غور کریں تو یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ رمضان جشن نزول قرآن کا مہینہ ہے. سبحان اللہ, رمضان جشن نزول قرآن کا مہینہ ہے, رب نے یہی چاہا کہ رمضان کو جشن نزول قرآن کے طور پہ لو, اور پورا رمضان, ایک لیلۃ القدر نہیں, پورا رمضان کا مہینہ جشن نزول قرآن مناؤ. نزول قرآن نہیں صرف, بلکہ حدیث پاک میں آیا ہے
انجیل بھی رمضان المبارک میں نازل ہوئی، کتاب انجیل جو ہے اس کا نزول بھی رمضان میں ہوا، زبور بھی رمضان میں اس کا نزول ہوا، اور توریت کا بھی نزول رمضان میں، بلکہ ایک حدیث شریف میں تین رمضان کو انجیل شریف کے نزول کا ذکر آیا ہے، اور 13 رمضان کو توریت کے نزول کا ذکر آیا ہے، 18 رمضان کو زبور کے نزول کا ذکر آیا ہے، اور صحف ابراہیمی کا نزول بھی رمضان المبارک کے مہینے میں، صحف آدم علیہ السلام کا نزول بھی رمضان کے مہینے میں، صحف موسوی کے بھی، صحف موسوی موسیٰ علیہ السلام کے توریت کے علاوہ کچھ جو صحائف تھے جو حضرت ہارون علیہ السلام کا حصہ تھا، وہ بھی جن کو صحف موسوی کہا جاتا ہے، وہ بھی رمضان کے مہینے میں۔ تو جناب عالی، آپ اگر کتنی کتابیں آسمانی اس مہینے میں نازل ہوئی یہ جاننا چاہتے ہیں، بڑے آسانی کے ساتھ تبیان القرآن میں علامہ غلام رسول سعیدی مدہ ذلہ العالی کی جو تفسیر ہے اس میں شہر رمضان کی تفسیر پڑھ لیجئے، تو کتنی ساری کتابیں آسمانی رمضان کے مہینے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے نازل فرمایا۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہم نے قرآن کو بھی اسی مہینے میں نازل فرمایا۔ کیا بات ہے، قرآن کیا ہے؟ قرآن نور ہے، قرآن نور ہے، اور صرف الفاظ و حروف کو نازل کرنا اگر منشا و مقصد ہو تو پھر فرشتوں کے ذریعہ بھیجنے کی ضرورت نہیں تھی، کسی کاغذ پہ، کسی لکڑی پہ، کسی تختی پہ لکھا ہوا ہو قرآن شریف، حبیب پاک یہ آپ کے لیے ہے، یہ قرآن شریف ہے، عبارت لکھی ہوئی ہے، نہیں، یہ مقصد نہیں ہے۔ اس وجہ سے لکھا ہوا قرآن شریف نہیں آیا، بلکہ بخاری کی حدیث ہے کہ وحی آئی ہے، وحی آئی ہے، کبھی جبرائیل علیہ السلام کے ذریعہ وحی آئی ہے، کبھی بغیر جبرائیل علیہ السلام کے وحی آئی ہے، کبھی خواب میں وحی آئی ہے، اور کبھی بیداری میں جبرائیل کے ذریعہ وحی آئی ہے۔ اور آقا فرماتے ہیں کہ ایک وحی کا سلسلہ الجرس گھنٹی کی طرح بجتی تھی، میرے کانوں میں آواز آتی تھی، گھنٹی کی آواز کی طرح آواز آتی تھی، اور جب وہ آواز ختم ہو جاتی اور ختم ہوتے ہی جو بھی سورت کا نزول ہو رہا تھا وہ سورت مجھے یاد ہو جاتی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، خوشحالی صاحب توجہ چاہوں گا، گھنٹی کی جرس کا سلسلہ تل جرس، یہ جو ٹنگ ٹنگ آواز ہے نا، اس میں بھی بہت کچھ ہے، سبحان اللہ، ورنہ اللہ تبارک و تعالی وحی کو ٹنگ ٹنگ کے آواز کے ذریعہ نہیں بھیجتے۔ بخاری ہے یار، بابد الوحی کھولو، قرآن نور ہے، گار حرا ہے، جبرائیل علیہ السلام حاضر ہوتے ہیں، اقرا پڑھیے، آقا فرماتے ہیں ما انا بقارئن، یہاں اگر ما موصولہ لے ایک معنی ہوتا ہے، ما نافیہ لے تو اور ایک معنی، دو معنی میں پیش کروں گا۔ ما انا بقارئن نافیہ، اگر نفی کا ما میم الف جو ہے اس کو نفی مانے تو ترجمہ ہوگا میں پڑھنے والا نہیں ہوں، میں نہیں پڑھوں گا، میں نہیں پڑھوں گا۔ دوسرا معنی ہے ما موصولہ، جیسے ابھی میں حدیث پڑھ رہا تھا، ما رمضان، رمضان کیا ہے، یہ ما موصولہ ہے، ما موصولہ لے تو سوال یہ ہوتا ہے، اقرا آپ پڑھیے، آقا فرماتے ہیں ما انا بقارئن، کیا پڑھوں، کہاں سے پڑھوں، قرآن تو شروع سے بسم اللہ کے بعد سے والناس کے سین تک ہے، لوح محفوظ میں لکھا ہوا ہے، اور مجھے پتا ہے کہاں سے پڑھوں۔
अल्लाह तीसरा कोई तर्जुमा नहीं है, पढ़ा हुआ कोई शख्स है तो सामने आके तर्जुमा करे। तीसरा कोई तर्जुमा नहीं, ये लोग ऐसे ही डंडोरा पीटते हैं कि उम्मी मैं उम्मी हूँ, पढ़ना नहीं आता, कैसे पढ़ूं? अरे कहाँ से तर्जुमा कर रहे हो, पढ़ना नहीं आता। आका फरमाते हैं मैं नहीं पढ़ूंगा, इसमें भी राज है, मैं कहाँ से पढ़ूं इसमें भी राज है। आप पढ़ रहे हो इकरा, पढ़िए, तो मैं कहाँ से पढ़ूं, बताए तो सही कहाँ से पढ़ूं। एक मर्तबा फगत तनी, मुझे चपट के पकड़ लिया, सख्ती के साथ अपने सीने से लगा लिया, मुआनका किया, वजहदनी, मुझे थोड़ा सा हिलाया, चटका आया, झंझोड़ा, वतरकनी, और मुझे छोड़ दिया। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने मुझे सख्ती के साथ, मजबूती के साथ अपने सीने से लगा लिया, वजहदनी, मुझे चटका दिया, मुझे चटका दिया, और वतरकनी, और मुझे छोड़ दिया। फकाला इकरा फकुल्तु मैं अना बिकारी, मैं क्या पढ़ूं या मैं नहीं पढ़ूंगा। तीन मर्तबा होने के बाद हजरत जिब्राइल अर्ज करते हैं इकरा बिस्म रब्बिकल्लज़ी खलक, इकरा बिस्म रब्बिकल्लज़ी खलक, आप क्यों नहीं पढ़ रहे हो? अगर मेरे कहने से नहीं पढ़ रहे हैं, आपके रब की तरफ से हुक्म आना चाहिए, तो इकरा बिस्म रब्बिकल्लज़ी खलक, अपने रब के हुक्म से पढ़िए, अपने रब के नाम से पढ़ना शुरू कीजिए। या दूसरा माना अगर हो, कहां से पढ़ना आप पूछ रहे हैं, तो फिर सूरह अलक से पढ़ना शुरू कीजिए। दोनों तर्जुमे के साथ झंझोड़ा क्यों, वजह क्या है? वजह यह है कि आका फरमाते हैं हर एक का इम्तिहान होता रहा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का भी इम्तिहान है, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का भी इम्तिहान है, अलग अलग अंदाज है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को तरह तरह से इम्तिहान से गुजरना पड़ा, यहाँ तक कि अपने लख्त जिगर के गले में छुरी चला के इम्तिहान से गुजरना पड़ा। तो ये भी किसी चीज़ को देने से पहले आजमाया जाता है, ये आजमाइश थी हबीब पाक के लिए, आजमाइश थी कि हबीब पाक, मेरे हबीब तो बरसों साल साल हज़ारों साल यहाँ रहकर दुनिया में गए हैं, यहाँ की चीज़ें भूल नहीं जाना चाहिए। हबीब पाक को अगर यहाँ वाली चीज़ें लोहे महफूज याद है, हबीब पाक को अगर लोहे महफूज में कुरान के साथ क्या क्या चीज़ें हैं वो अगर याद है, तो जिब्रील एक आपसे सिर्फ कुरान, इबारत वाला कुरान नहीं लेने वाला, हबीब पाक को पढ़ने के लिए कह देना, और यहाँ जब आए तो कहते ये हबीब पाक फरमाते मैं सिर्फ खाली कुरान पढ़ने वाला नहीं हूँ, मा अना बिकारी, मैं सिर्फ खाली कुरान पढ़ने वाला नहीं हूँ। जिब्राइल ने अपने सीने से लगाया, नूरानी फैजाने कुरान को इल्का किया, वजह अदनी झटका दिया, फिर छोड़ दिया। हबीब फरमाते अभी भी नहीं, और भी चाहिए, फिर झटका दिया, और भी चाहिए। तीसरे मर्तबा फिर आका ने जब देखा कि इबारत भी है, अनवार और तजल्लियात भी है, फिर पढ़ना शुरू कर। सुभान अल्लाह, या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, हैदरी, या अली। नूर का नज़ूल है रमजान, क्या है? नूर के नज़ूल का महीना है, नूर के नज़ूल का महीना है। ये क्या है? कलाम इलाही है, ये कलाम इलाही है, कलाम इलाही नूर है, कलाम इलाही नूर है, ज़ात इलाही नूर है, सिफात इलाही नूर है, कलाम सिफात इलाही में से एक सिफत नूर है, उसके नुज़ूल पे रब फरमाता है पूरा महीना जश्न मनाओ,
और मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो ज़ात और सिफात के मज़हर अदम नूर है। तो अगर मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नज़ूल और आमद और इस दुनिया में जाहिर होने का जो दिन है उसकी खुशी में पूरी जिंदगी जश्न मनाना चाहिए। कुरान नाजिल हुआ और आका फरमाते हैं इज़ा कानत अव्वल लैलतिन फी रमज़ान, आज की रात जब रमज़ान शरीफ की पहली रात आती है, यजरिल हवाउ मिन तहतिल अर्श, अर्श से अर्श के नीचे से एक हवा चलती है, अर्श के नीचे से एक हवा चलती है, हवाउ सर सरिन सौदरा सर सरिन, वो हवा जब चलती है तो उससे सर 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 की आवाज आती है। एक हवा चलती है कहाँ से, अर्श के नीचे से, उस हवा में चलने की, हवा के चलने की भी एक आवाज़ होती है, बाहर निकले तो हवा चल रही हो तो एक हल्की सी आवाज़ भी उसके साथ हवा के साथ होती है। मगर आका फरमाते हैं रमज़ान की पहली रात की जो हवा है उसकी आवाज़ सर सर है, सर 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 करते हुए गुजरती है। तहविल समावात वल अर्द, पूरे आसमानों में वो घूम लेती है, ज़मीनों में सरायत कर जाती है, ज़मीनों में आज आ पहुंचती है, आसमानों और ज़मीनों पूरे में वो हवा चल पड़ती है। जब अर्श के नीचे से गुजरती है, निकलती है और जन्नत से गुजरती हुई ज़मीन और आसमान की तरफ बढ़ती है, जन्नत के हूरों को पता चल जाता है कि हवा चल रही है, ये कैसी हवा है, ये कैसी हवा है। आका फरमाता है फुत्तिहत अबवाबुल जनान, जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, हूरें हवा महसूस करती है। फरिश्ते बताते हैं ये हवा वो हवा है जो रमज़ान के महीना आने की वजह से चली है और ये हवा रोज़ादारों के लिए है। तो हूरे अल्लाह के दरबार में फरियाद करने लगती है, बारी ताला ये हवा जिनके लिए चली है उनकी रफाकत बरो जन्नत में हमें नसीब फरमाओ, हमें उनकी संगत नसीब फरमाओ। वगुल्लिकत अबवाबुन नीरान, हवा जहन्नम के आगे से गुजरती है, जहाँ जहाँ से हवा जा रही है सर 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 आवाज़ हो रही है और काम होता जा रहा है क्योंकि निशानी है, अलामत है। तो दागने से पता चल जाता है कि ईद का चांद निकल आया है, अगर से चांद हमने नहीं देखा लेकिन एक अलामत है कि हुकूमत वाले तोप दागेंगे 29 के रात को, अगर तोप दाग देते हैं तो हम चांद निकल आई है, ये अलामत है। इसी तरह इफ्तारी के वक्त तोप दागना अलामत है, बल्कि बाबा साहब बैठे हुए खुशहाली साहब शायद करतूम के ज़माना अगर आपने देखा है तो डब्बे पीटा करते थे सहरी के वक्त जगाने के लिए कि सहरी का वक्त आ गया है। मिसाली बात कर रहा हूँ, वो हवा जब चलती है सर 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 आवाज़ होते हुए तो सबको पता है कि ये हवा जब चले जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाए, जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाए। फरिश्तों को पता चल जाता है कि हवा चल पड़ी है, शैतान को कैद कर लिया जाता है, शैतान को कैद कर लिया जाता है। और फिर युनादी मुनादिन, अल्लाह की तरफ से निदा करने वाले निदा करते हैं, ये पहली रात से शुरू होती है निदा और आखिरी रात तक हर रात को ये निदा रहती है। शबे बरात में वही निदा होती है और रमज़ान में हर रात निदा होती है। अरे कहने दीजिए मुझे कि रमज़ान की हर रात शबे बरात, हर शब शबे बारात है। एक शबे बरात के लिए तो दीवाने हो, यहाँ तुम्हारे पास पूरा महीना हर रात शबे बरात है। निदा आती है या युनादी मुनादिन या बागी अल खैरी अकबिल, ऐ खैर चाहने वालों आगे बढ़ो, या बागी अल खैरी अकबिल, जो अच्छाइयाँ चाहते हो भलाइयाँ चाहते हो आगे बढ़ो,
नमाज पढ़ो, रोजा रखो, तिलावत करो, तरावी पढ़ो, अच्छाइयां करो। वया बाग या शर्री अक्सर अनिल इसियान, ए बुराइयों में मुब्तला बुराइयों को छोड़ दो, बुराइयों को छोड़ दो। और हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इज़ा कानत अव्वलु लैलति रमज़ान यतयन्ज़ुरुल्लाहु तबारक व तआला इला इबादिही मन यन्ज़ुरहु अल्लाहु तबारक व तआला लम यदखुलिन्नार औ कमा क़ाल अलैहि सलातु वस्सलाम। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला हर चीज़ देखने वाला बसीर है, हर चीज़ को सुनने वाला समी है, दिल के हरकात से भी अल्लाह तबारक व तआला वाकिफ है। ये क्या चीज़ है, इससे भी कोई अगर और भी बारीक कोई एक चीज़ हो उसको भी अल्लाह तबारक व तआला जानता है। मगर रब तबारक व तआला अपनी रहमत की नज़र से, अपनी कुदरत के ज़रिए रमज़ान मुबारक की पहली रात अपने बंदों पे नज़र फरमाता है। सुभान अल्लाह, अपने बंदों पे नज़र फरमाता है। ऊंधे मुंह सोया हुआ है उस पे नहीं, गफलत के नींद में पड़ा हुआ है उस पे नहीं। रमज़ान आया तो बोझ बन गया, चेहरे पे मलाल का इजहार होने लगा, हाय कल दिन से तो खाना पीना बंद हो जाएगा, उस पे नहीं। किस पे, जो रमज़ान के महीना पाकर खुश हो जाता है, मसरूर हो जाता है, खुशी के इजहार करता है, अल्लाह तबारक व तआला उस पे नज़र करम, नज़र रहमत नज़र फरमाता है, कुदरत की नज़र पड़ती है। और आका फरमाते हैं जिस पे अल्लाह की कुदरत की रहमत भरी निगाह नज़र रहमत होती है वो जहन्नम में नहीं जा सकता, वो जहन्नम में नहीं जा सकता। मेरे बुजुर्ग और दोस्तों, ये रमज़ान है, ये रमज़ान का महीना है। रमज़ान मुबारक के महीने में ज़्यादा से ज़्यादा सजदे करें, अल्लाह को याद करें, तरावियाँ पढ़ें। एक उसूल देखिए, एक लतीफ़ नुक्ता जहन में आया है। उमूमन होता ये है कि जब काम बढ़ा दिया जाता है, कहीं बड़ा सा कोई काम लिया जाता है, तो दूसरी तरफ जो बोझ है, वज़न है, ड्यूटी है, काम है, उसको कम कर दिया जाता है। ये दुनियावी उसूल है कि बंदे से इतना बड़ा काम उठा लिए, इतना बड़ा काम करा लिए, थोड़ा सुकून से बैठे, चलो भाई आज एक घंटे की छुट्टी कर। यहाँ उसूली मुख्तलिफ है। दिन भर फरमाता है कि रोज़ा रखो, भूखे रहो, प्यासे रहो। होना तो ये चाहिए था कि बंदो दिन भर भूखे रहोगे, प्यासे रहोगे, रोज़ा रखोगे, चलो नमाज तुम्हारे लिए माफ़ है, क्योंकि काम बढ़ा लिया जा रहा है, भूखे प्यासे रखा जा रहा है, तो नमाज माफ़ है। नहीं, बल्कि यहाँ तो उसूल मुख्तलिफ है। पता चला कि दिन भर रोज़े रखो, भूखे भी रहो, प्यासे भी रहो, और रात को शब्बेदारी भी करो, क़यामुल लैल भी पढ़ो, तरावियां भी पढ़ो। नमाज कम कहाँ हुई, ज़्यादा पढ़ो, 20 रकात तरावी और ज़्यादा कर लो। वजह क्या है? वजह यह है कि दिन भर भूखे प्यासे रहोगे, शाम को खाना खाओगे तो गफलत बढ़ जाएगी। गफलत नहीं बढ़नी चाहिए, नमाज की वर्जिश करो ताकि गफलत ना बढ़े, क्योंकि गफलत से नूर को बैठोगे, नूर जो तुम्हारे लिए आ रहा है वो नूर, तुम नूर से महरूम हो जाओगे, और ये तुम्हें पूरे तौर पे नफसानी तौर पे ट्रेनिंग देना है। नफ्स अम्मारा को मारना है। नफ्स अम्मारा चाहता है कि खाना ज़्यादा खाया जाए, मज़ेदार चीज़ें खाएँ, खाने का रगबत, खाने की रगबत नफ्स की है, पीने की रगबत नफ्स की है। दिन में भूखे रहो ताकि नफ्स की सजा हो,
रात में नींद की रगबत नफ्स की है कि रात आते ही नींद की रगबत आ जाती है नफ्स की वजह से, उसकी सजा दो, उसको सजा दो। रात में भी सजा दो नफ्स अम्मारा को, दिन में भी सजा दो नफ्स अम्मारा को, तो क्या होगा कि अल्लाह तबारक व तआला फरमा आका करीम से इस्तम फरमाते हैं कि तुम पे मेरा प्यार आ जाएगा, तुम पे मेरा प्यार आ जाएगा। 10 दिन कम अज कम ऐसे करके दिखा दो, अव्वलुहू रहमतुन, 10 दिन ऐसे करके दिखा दो कि दिन में भूखे प्यासे रहो, कुरान भी पढ़ते रहो, नमाजें भी पढ़ते रहो, रात में तरावी भी पढ़ो, तहज्जुद भी पढ़ो, शब्बेदारी करो, 10 दिन ऐसे करके दिखा दो तो मेरी रहमत तुम्हारा हिस्सा है। जब प्यार आ जाएगा, जब प्यार आ जाएगा रहमत आ जाएगी, तो तुमने पता है मेरी कुदरत को, मुझे पता है तुम गुनहगार हो, तुम मुजरिम हो, तुम नाफरमान हो, बहुत कुछ कर चुके हो, तुम नाफरमान हो, मगर ये जो 10 दिन गुजार चुके हो इस अंदाज में मेरी रहमत पा चुके हो, अगर तुमने मेरी रहमत का हिस्सा हासिल कर लिया पहले 10 दिन में, वो औसत हूँ मगफरतुन, वादा करता हूँ अगले 10 दिन में ऐसे गुजारो तो तुम्हारी सब नाफरमानियां माफ कर। सिर्फ ये नहीं, प्यार आया माफ़ी भी मिल गई, बारी ताला ये इस पे क्या टिका रहूँगा, ये जो माफ़ी मिल गई है ये इसमें कामयाब रहूँगा, ये ना हो कि आखिर में जाके बिगड़ जाऊँ और माफ़ी काम में ना काम ना आए, ये जो बख्शिश है इसका कोई फ़ायदा ना हो। रब तबारक व तआला फरमाता है मेरे बंदे डरो नहीं, डरो नहीं, पहले अशरे में तुम्हें रहमत का हिस्सा मिलेगा, दूसरे अशरे में तुम्हें मगफरत का हिस्सा मिलेगा, और आखिरी अशरे में, और आखिरी अशरे में इत्तुम मिनन्नार, तुम्हें मैं जहन्नम से निजात याफ्ता कहकर सनद अता कर दूंगा। एक मिसाल है, रहने दे चलेगा, मिसाल है, मुनीर कुरैशी साहब बड़े सनद वाले हैं, सनद बड़े हैं, बहुत सनद है, मुख्तलिफ डिग्रियां लेके सनद अपने पास रखे हुए हैं, वक्ती तौर पे वो सनद काम में नहीं आया, ज़रूरत नहीं पड़ी, सनद के मुताबिक जो काम होना था वो नहीं किया, दूसरे काम में लगे हुए रहे, बीच में जो काबिलियत है उसमें उस पोजीशन में नहीं गए, दूसरे काम करते रहे, एक वक्त आया कि वो काबिलियत वाला पोस्ट मिलने का इम्कान मिला, तो वही सनद जो अपने पास है वही सनद पेश कर दिया कि ये देखे सनद मेरे पास है, मैं इस पोस्ट के काबिल हूँ, तो सनद कभी आएगा नहीं जाता, सनद अपने पास हो तो वो आखिर में अगर बीच में इधर उधर गया भी तो मैं उस पे और तफसील नहीं करूंगा क्योंकि उलामा पे कुछ पाबंदियां भी हैं, ज्यादा मत बोलो। रमजान का तीसरा हिस्सा अगर इस तरह से हासिल किया, इस तरह से गुजारा, तो सनद मिल जाएगी, सनद मिल जाएगी, तो क्या होगा बरोज़े कयामत हाथ बोल उठेंगे कि इसने बुराइयां की हैं, अपने हाथ, इसने मेरे ज़रिया बुराइयां की है, नज़रें इसने आके बोल उठेंगी कि इसने मेरे ज़रिया बुराई की है, कदम बोल उठेंगे कि इसने मेरे ज़रिया बुराई की है, फना ये बुराई की है फना, आबाद मस्तक बोल उठेंगे, पूरा जिस्म बोलने लगेगा, फरिश्तों को हुक्म होगा यंतली को अबदी इलन्नार, मेरे बंदे को जहन्नम में पहुंचा दिए जाए, क्योंकि मेरे बंदे के हाथ उसके खिलाफ है, आंखें उसके खिलाफ है, जुबान उसके खिलाफ है, सर से लेके पैर तक उसके खिलाफ है, इसको जहन्नम में डाल दिया जाए, फरिश्ते पकड़ के ले जाएंगे। मसनद अबू याला के हदीस है, आगे एक शख्स नमूदार होंगे, बड़े हसीन और जमील चेहरा वाला शख्स होगा, आके फरिश्तों से
ये फरमाएंगे अना शफानी बिही, मैं इसकी सिफारिश करता हूँ, मैं इसकी सिफारिश करता हूँ, मैं इसकी सिफारिश करता हूँ। अब कैसा अजीम शख्स होगा, कैसी जात हो है उनकी कि फरिश्ते अजाब के पकड़ के जहन्नम में डालने के लिए लेके जा रहे हैं और आधे रास्ते में उनके एक लफ्ज से कि मैं इनकी सिफारिश करता हूँ तो फरिश्ते अजाब की इनको छोड़ देते हैं। बंदा कदमों में गिरता है, करीब जाता है, आप जाना पहचाना लग रहे हो, आप जाना पहचाना लग रहे हो, लग रहा है कहीं आपको मैंने देखा है। आज महफिल में हम बैठे हुए हैं, शायद और कभी मुलाकात ना हो, साल दो साल तीन साल छः साल फिर दोबारा कहीं मुलाकात हुई तो लगेगा कहीं इनको देखा है, कहीं इनको देखा है, जाना पहचाना लगेगा। अगर फौरन पकड़ नहीं पाएंगे कि फला जगह में फला महफिल में मुलाकात हुई थी, मगर देखा है तो लगेगा जाना पहचाना है, जाना पहचाना है, आप कौन है। आगे वाले कहेंगे अरे बंदा ए खुदा, मैं कोई नबी नहीं हूँ, मैं कोई वली नहीं हूँ, मैं कोई गौस नहीं हूँ, मैं कोई इंसान या जिन्नात में से नहीं हूँ, मैं कोई फरिश्ता नहीं हूँ, मैं तो तुम्हारा रोजा हूँ। सुभान अल्लाह, तुमने मेरे साथ कुछ वक्त गुजारा तो आज कयामत के मैदान में जाना पहचाना लग रहा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो अब वही बात जहाँ से मैं निकला था कि सनद अपने पास रहे तो काम आ जाता है, सनद काम में लगा सकते हैं तो सनद काम में इस अंदाज में आ जाएगी कि फरिश्ते जहन्नम वाले पकड़ के लेके जा रहे हैं, मगर आखिरी अशरे वाले अगर आप हैं तो वो सनद काम आ जाएगी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। रोजा आके सिफारिश कर दे, करते ही अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से फरिश्ते उनको छोड़ देंगे तो जिंदगी भर की तमाम नाफरमानियां माफ। ये है आम लोगों, कुछ अगर भूल चूक है दूसरे अशरे में उसकी माफ़ी भी मिल जाएगी, उसकी माफ़ी भी मिल जाएगी, और तीसरे अशरे में, और तवज्जो चाहूँगा बस पाँच मिनट, पहले अशरे में रहमत शामिल है, हाँ, दूसरे अशरे में माफी मिल गई भूल चूक की, तीसरे अशरे में जहन्नम से निजात याफ्ता कहकर सनद मिल गई। बंदा रमजान तुम्हारे पास से बहुत रोया, अब रो ले, मुझे देखना चाहता है अब रो ले, मेरा दीदार हासिल करना चाहता है अब रो ले, पहले अशरे में रहमत मिल जाएगी, दूसरे अशरे में माफी, तीसरे अशरे में निजात, अब क्या रह गया, अब क्या रह गया, अब क्यों इबादत करे, अब क्यों नमाज पढ़े, आगे क्या करना है, रहमत भी मिल गई है, मगफरत भी मिल गई है, निजात भी मिल गई है, अब क्या रह गया है। रब तबारक व तआला हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाता है, अल्लाह तबारक व तआला की हदीस हदीसे कुदसी फरमाता है कि मेरे रोजेदार लोगों के लिए दो खुशियां हैं, लिस्साइमी फरहतान, फरहतुन इंदल इफ्तार व फरहतुन इंदल लिकाए रहमान। दो खुशियां हैं, दो तरह के लोग होंगे, दो खुशियां हैं, एक आम लोग होंगे जिनको रहमत मिली, मगफरत मिली, निजात मिली, और वो इफ्तार के दौरान या ईद उल फितर के रोज बड़े खुश होंगे, और ख़ास लोग होंगे रहमत मिली, मगफरत मिली, निजात मिली, उनको लिकाए इलाही हासिल हो जाए। अब जो जहाँ पर है उसी अंदाज से आगे बढ़ो, दोनों के लिए आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया कि ये रमज़ान सिर्फ आम का नहीं है, ये रमज़ान खास का भी है, खास भी अगर चाहता है तरक्की उरूज कर सकता है, मकामात के उरूज कर सकता है, हर रात में अनवार तजल्लियात हासिल कर सकता है, हर रात में रो रो के
दीदार इलाही का जलवा देख सकते हैं। याद रखिएगा, दीदार इलाही अपने जाहिरी आंखों से आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा किसी के लिए जायज नहीं है, मुमकिन नहीं है। मूसा ने इस्लाम नहीं देख सके, कौन देख सकता है? मगर नींद में या मुराकबे में दीदार इलाही हर एक के लिए मुमकिन है, अगर मुकाबला। अब ये मुस्लिम शरीफ की हदीस है, और कोई बात फरमा देता रब तबारक बताला, मगर रब फरमाता है लिसाई में फरहतान, रोजेदार के लिए दो खुशियां हैं, एक इफ्तारी की खुशी है, एक मुझे देखने की खुशी है। तो अंदाज़े बयां से यूं लगता है कुरैशी साहब, अंदाज़े बयां से यूं लगता है कि रमज़ान का महीना जब आ जाता है, अल्लाह वाले जिनके मुशाहिदा खुल चुके हैं, जिनके असरार और रमूज का हिस्सा हासिल हो चुके हैं, जिनकी बसीरत खुल गई है, उनका ये हाल होता है, वो इधर तो लुकमे खा रहे होते हैं इफ्तारी के, उधर जलवाए यार मुलाहिजा करते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और रफ आका करीम सास्तम फरमाते हैं कि रोज़ेदारों, तुम्हारी दुआ अल्लाह तबारक व तआला रद्द नहीं फरमाएगा जो तुम इफ्तारी से पहले करोगे। इफ्तारी के वक्त रब तबारक व तआला देखता है, सब कुछ जानता है, देखने वाला है, मगर जलवाए ख़ास के ज़रिया, नज़रे रहमत के ज़रिया ख़ुसूसी तौर पे मुशाहिदा फरमाता है, मेरे बंदे दिन भर भूखे रहे, अभी इफ्तारी के दस्तरखान पे बैठे हुए हैं, नाज़ो नेमत उनके सामने है, मगर खा नहीं रहे, ऐ फरिश्तों, मेरे बंदे इतनी चीज़ें उनके सामने हैं, क्यों नहीं खा रहे हैं? फरिश्ते जवाब देते हैं, बारी ताला अंतालम, आपको सब कुछ पता है, आपके बंदों को आपने बताया कि रोज़ा रखना है ग़ुरूबे आफ्ताब तक, तो आपके डर के मारे, आपसे डर के आप देख रहे हो, इस डर से नाज़ो नेमत सामने है, भूख है, प्यास है, मगर पी नहीं रहे, खा नहीं रहे। रब तबारक व तआला फरमाता है, अगर बंदे मुझे देखे बगैर, मेरी देखने के डर से, इस अंदाज में अगर बाज रहा है, बंदों का ये हाल कर दो कि वो मुझे देख ले, आम लोगों के लिए कि वो बरोज़ क़यामत उनको लिखाए यार हासिल होगा, जन्नत में लिखाए यार हासिल होगा, वो आम की बात है। तो क्या है, मेरे आका बड़ी सख्ती से फरमाते हैं, आखिरी बात है ये मेरी, तवज्जो चाहूँगा, मेरे आका बड़ी सख्ती से फरमाते हैं कि खबरदार, अलैकुम अन तुअज्जिलुल फुतूर, तुम पर ज़रूरी है जल्दी रोज़ा खोलो, जल्दी रोज़ा खोलो। कितना जल्दी? रब ने जहाँ तक हद बांध दी ग़ुरूब आफ्ताब, उससे इस तरफ आ तो नहीं सकते, मगर उस तरफ जाते ही ग़ुरूब आफ्ताब होते ही फिर लेट मत करना, ताखीर मत करना, और बड़ी सख्ती के रजिस के साथ फरमाया कि जल्दी करना इफ्तारी करने में। उलेमा ने लिखा है कि ग़ुरूब आफ्ताब होने के बाद ताखीर करना मकरूह है। वजह क्या है? रोज़ा हमने रखा है अल्लाह की रजा के लिए, ठीक है ग़ुरूब आफ्ताब तक तो हमने गुजार दिया, अब तो हम पे कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं होनी चाहिए, मर्जी आए खा लेंगे, मर्जी आए ना खाए, रोज़ा तो पूरा हमने किया ना। अल्लामा मुल्ला अली कारी फरमाते हैं, असल में बात ये नहीं है, आका ने रजिस इसलिए फरमाया कि अल्लाह तबारक व ताला अपनी जलवाए रहमत के ज़रिया, अपनी नज़रे रहमत के ज़रिया तुम्हारी तरफ खुदा की कुदरत की नज़र लगी हुई है कि बंदा ग़ुरूब आफ्ताब होते ही खाना खाएगा, पानी पिएगा, ये कुदरत इलाही में ये अल्लाह को बड़ा पसंद आता है। तो आका करीम ने फरमाया ताखीर मत करो, निगाह कुदरत का इंतज़ार मत करो, निगाह कुदरत को इंतज़ार मत करवाओ, वक्त होते ही फौरन खा लो, क्योंकि वो उनकी निगाह तुम्हारी तरफ है कि बंदा कब खा रहा है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह।
مومن و رمضان کا ماہ مبارک آ گیا ہے, رحمتوں کا برکتوں کا وہ مبارک مہینہ آ گیا. وآخر دعوائن الحمد للہ. مسائل بھی اگر کسی ساتھی کو ہوں تو میں بھی پوچھ لینا صاحب سے دو چار مسائل ان شاء اللہ. اچھا صاحب, جس طرح کچھ بیمار ہوتے ہیں جی, جیسے بزرگان ہیں جی, بزرگ ہوتے ہیں اور وہ روزہ نہیں رکھ سکتے, تو وہ جو ہے اگر روزہ یعنی ان کے بارے میں کیا حکم ہے یعنی روزہ چھوڑ کر؟ قرآن شریف میں اللہ تبارک و تعالیٰ خود ارشاد فرماتا ہے, فمن كان منكم مريضا او على سفر فمن كان منكم مريضا او على سفر فعدة من ايام اخر. اگر رمضان میں تم مریض ہو جاؤ, بیمار ہو جاؤ, اس حد کی بیماری ہو کہ کوئی خطرے کا اندیشہ ہو, روزہ رکھنے سے خطرے کا اندیشہ, خطرے سے مراد جیسے شوگر کی مریض ہے, روزہ رکھے تو شوگر زیادہ ہو جائے گا, نہ نماز پڑھ پائے گا نہ اور کوئی کام کر پائے گا, اب اپنے کسب حلال بھی ضروری ہے, تو علماء نے اس حد تک کو بھی خطرے میں شامل کیا. فعدت من ایام اخرى, دوسرے دنوں میں روزہ رکھ. لیکن اگر کوئی دوسرے دنوں میں روزہ رکھ لو, سفر میں ہو تو سفر سے واپس آ کے گھر میں روزہ رکھ لو. اب مریض کا حال یہ ہے کہ امید نہیں ہے کہ اس سے شفا ملے گی, کوئی بھی ایسی مریض ہو کہ وہ کبھی بھی روزہ رکھنے کا نہیں سوچ سکتا, تو علماء فرماتے ہیں اگر یہ یقینی بیماری ہو جائے تو ہر سال ایک روزے کے عوض میں ایک فطرانہ ادا کرے, جیسے فطرانے میں 15 درہم 20 درہم 25 درہم ایک فطرانہ ہوتا ہے اور ہر روزے کے لیے ایک فطرانہ ادا کرنا ہے. اور اگر عارضی بیماری ہو, امید ہے کہ ایک مہینے کے بعد شفا حاصل ہوگی, امید ہے کہ سال کے بعد شفا حاصل ہوگی, تو ان کی طرف سے یہ کفارہ قابل قبول نہیں ہے, جب شفا یاب ہو تب روزہ رکھے. اگر احتیاطاً کوئی کفارہ دے بھی دیتا ہے شفا ملنے پہ, ان کو خود کو روزہ رکھنا ہوگا. جی آپ کچھ فرمانا چاہ رہے ہیں؟ اسی طرح یہ جو ہے جناب علی, یہی میری بات تھی جو آپ نے ماشاء اللہ مکمل فرما دی. تراوی کے لیے جو مسافر ہے اس کے لیے تراوی کے لیے کیا حکم ہے جناب علی؟ مسافر کا جو مسئلہ ہے وہ محققین علماء کے نزدیک مسافر پہ سنتیں نہیں ہیں, تحقیق یہی ہے. فرائض فرض چار کو دو پڑھیں یہ قصر ہے, سنت مؤکدہ سنت زائدہ کے حکم میں, سنت زائدہ نوافل کے حکم میں, نوافل مباح کے حکم میں. امام ابو یوسف فرماتے ہیں نوافل نوافل کے حکم میں. جیسے بھی ہو اگر سفر میں ہے, راحت و سکون ہے, آرام ہے, ساتھیوں کو تکلیف نہیں ہوگی, آپ کی نماز سنتیں ادا کرنے سے, نوافل پڑھنے سے, تراویح پڑھنے سے, کیونکہ سب کچھ دیکھنا ہوگا سفر میں, بالکل راحت و سکون ہے, تو تراویح پڑھو ثواب ہے, سنتیں پڑھو ثواب ہے, سوائے فجر کی دو رکعت سنت کے وہ ضروری ہے, کیونکہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فجر کی دو سنتیں سفر میں بھی پڑھتے ہوئے دیکھا ہے. راحت و سکون ہے تو آپ پڑھیں ثواب ملے گا, اگر راحت و سکون نہیں ہے, عجلت ہے, کہیں آپ نے نزول کیا ابھی آپ نے پھر روانہ ہونا ہے, آپ کی تاخیر ہونے سے دوسرے رفقاء سفر کو تکلیف ہوگی, تو سنت معاف ہے, بھلے وہ تراویاں ہوں, بھلے وہ عشاء کی سنت مؤکدہ یا غیر مؤکدہ ہوں, بھلے ظہر و عصر کی سنتیں ہوں, یہ سنتیں معاف ہیں, اور ان کو زبردستی ضروری قرار دینا امت پہ بوجھ ڈالنا ہے. جی جو عورت اپنے بچے کو دودھ پلاتی ہو اس کے لیے کیا ہوگا؟ کوئی حکم نہیں ہے, دودھ پینے سے کوئی خرابی نہیں ہوتی, یعنی کوئی اتنی کمزوری نہیں ہوتی, رزق دینے والا خدا کی ذات ہے,
तो रिजिक तो बच्चे का रिजिक अगरचे माँ के थ्रू से दे रहा है, मगर रिजिक उसका रिजिक उसके साथ है। हाँ, ये हो सकता है कि बीमार है, बच्चे को दूध पिलाती है और इसकी वजह से लागर हो जाएगी और बच्चे को दूध नहीं मिलेगा। अगर तिब्बी तौर पे कोई डॉक्टर परहेजगार मशवरा दे, फिर उनके लिए दूसरे दिनों में बच्चा जब दूध छोड़ दे उस वक्त रोज़ा रखने की इजाज़त है। इंजेक्शन लगवाने का क्या मसला? इंजेक्शन दो तरह के हैं, एक इंजेक्शन गिजाई है, एक इंजेक्शन दवाई है। गिजाई इंजेक्शन का ताल्लुक मैदे के साथ है और दवाई इंजेक्शन जो है उसका ताल्लुक रग या चमड़े के साथ है। तो दवाई इंजेक्शन किसी बीमारी के लिए दवा के तौर पे जो इंजेक्शन लगाए या टीका लगाए जो चमड़ा या रग में हो उससे रोज़ा नहीं टूटता। जो सलाइन के तौर पे खुराक के तौर पे मैदा में जो पहुंचा दिया जाए, अगरचे वो इंजेक्शन क्यों ना हो, वो अगर मैदा में उसका मैदे के साथ उसका ताल्लुक है तो रोज़ा टूट जाए। जी कुछ मजदूर लोग हैं कि वो काम की शिद्दत की वजह से रोज़ा नहीं रखते रमजान में, बाद में रख लेते हैं, उनके लिए क्या होगा? बाद में रख लेते हैं। हदीस पाक में तो ये आया है, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि रमज़ान को बिला उज़र अगर किसी ने एक दिन का रोज़ा छोड़ दिया, रमज़ान के दिनों का रोज़ा उज़र के साथ छोड़ना वो तो इजाज़त है, बिला उज़र अगर किसी ने छोड़ दिया, लम यकफी साइमत दहर कुल, अगर वो पूरी ज़िंदगी भर भी रोज़ा रखता रहे तो रमज़ान के रोज़े का बराबर नहीं होगा। अब रही बात ये कि काम करने वाला मजदूर है और उनको तकलीफ़ हो रही है, अब ये माबैन अल्लाह व अब्दिही का मसला है, माबैन अल्लाह व अब्दिही का मसला है कि बंदा और खुदा ही बेहतर जानता है उसको क्या तकलीफ़ हो रही है, कितनी तकलीफ़ हो रही है। अगर वो अपने कौल में सादिक है कि वाकई तकलीफ़ हो रही है, सर में चक्कर आके गिर पड़ता है और काम ऐसा है कि उससे निजात हासिल नहीं होती, कफील मानेंगे नहीं, कैंसिल कर देंगे, कैंसिल हो गया तो आगे मसाइल खड़े हो जाएंगे, इन वजूहात से अगर वो बंदा इंदल्ला सादिक है, सच्चा है कि मुझे वाकई तकलीफ़ हो रही है, तो उनको छुट्टियों के दिन में रोज़ा रखने की इजाज़त होगी। अगर इंदल्ला वो सच्चा नहीं है तो बकौल आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो अगर एक रमज़ान के रोज़े के लिए ज़िंदगी गुजार दे रोज़ों में तो बराबर नहीं हो सकता। सफ़र जो आप ऊपर भी जाते हैं कभी तीसरे का सफर होता है उसको रोज़े के लिए क्या होगा? वो तो कुरान, हाँ वो तो कुरान शरीफ है, फमन काना मिनकुम मरीदन अव अला सफरिन फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उखर, ये है बाब इजाज़त से, यानी आपको इजाज़त है कि सफ़र में हो तो रोज़ा न रखो, अगर ये आरज़ है रोज़ा न रखो, ये है आरज़ी हुकुम। और असली हुकुम क्या है कि फमन काना मिनकुम फमन शहिदा मिनकुम सियामा फमन शहिदा मिनकुम शहरा फल यसुमहु, अगर ये महीना पालो तो रोज़ा रखो। बात समझाने के लिए यूँ करूँगा, अगर रमज़ान का महीना पालो रोज़ा रखो, घर में हो तो तब भी रोज़ा रखो, सफ़र में हो तो तब भी रोज़ा रखो, सही सेहतमंद हो तो तब भी रोज़ा रखो, बीमार हो तो तब भी रोज़ा रखो। आगे वजाहत आ रही है कि फमन काना मिनकुम मरीदन अव अला सफरिन, अगर तुम में कोई इस तरह के बीमार है या सफ़र में हो तो तुम्हारे लिए इजाज़त है दूसरे दिनों की। क्या बात, हाँ असल हुक्म जो है रखने का है, असल हुक्म रखने का है, इजाज़त न रखने की है। अब आप उस इजाज़त से फ़ायदा हासिल करना चाहते हो तो न रखो, अगर आप चाहते हो कि नहीं मैं असल हुक्म पे अमल करूँगा। हुक्म दो तरह के, एक असली है एक आरजी है। असली हुक्म में तो ये है कि मरीज हो भी तो रखो, सफ़र में हो भी तो रखो। क्या बात, एक बात है,
सहरी खाने के बाद नमाज पढ़ता है बंदा जी, बंदा उसके बाद फिर सो जाता है और सुबह फिर उठता है मसलन 7 बजे 8 बजे है जी। तो बाद जैसे मेदे में खाना है तो उसे लगता है जैसे थोड़ा सा खाना बाहर को आ गया, किस कदर मकदार हो तो रोज़ा गायब होगा या किस कदर मकदार, यानी मुंह भर के कै होना चाहिए। मुंह भर के कै, मुंह भर के अगर थोड़ा सा जैसे लगता है बंदे को अगर थोड़ा थोड़ा होता है थोड़ा थोड़ा करके 3 दफ़ा निकल आए और वो जमा करें तो मुंह भर के कह करने के वो मकदार हो जाए तो फिर रोज़ा फासद है, एक रोज़ा रखना होगा। लेकिन एक बारीक बात यहाँ ये है, कुछ चीज़ें आती हैं मैदे के ऊपर से, आपने सहरी की तो खाना जाते जाते कहीं रुक गई, कोई चीज़ फंसी हुई है कहीं साइड में मैदे में, नाली में, मैदे में वो चीज़ पहुंची नहीं है, तो आप जब उठे हो सांस लेते वक्त उसकी बू आई होगी क्योंकि कुछ देर वहाँ रुकने की वजह से, तो आपको कह जैसी बू से कह की हालत आती है तो वो चीज़ निकलती है, वो कम मकदार में होती है। जब मैदे से गए आए तो फिर मुंह भर के ही गाय आएगा, मैदे का मुंह खुला तो कम नहीं छोड़ेगा, वो मुंह भर के ही छोड़ेगा। इस वजह से उलमा ने फरमाया मुंह भर के, लोग तो पहचान नहीं पाएंगे कि यहाँ से आया या यहाँ से आया, तो दोनों के लिए उसूल मुतय्यन कर दिया कि कम निकले तो रोज़ा नहीं टूटेगा क्योंकि वो नाली से ही वापस आया है खाना, और ज़्यादा मुंह भर के निकले तो रोज़ा टूट जाएगा क्योंकि वो मैदे से। अक्सर हमारे भाई जो है ना फजर की अजान के वक्त रोज़ा बंद करते हैं, अजान के साथ रोज़ा खोलने या बंद करने का कोई ताल्लुक नहीं है। अभी एक मसला मिला है कि तरावी जो है अगर कोई बंदा 20 पढ़ता है या कम पढ़ता है, ऐसे भी कोई बंदे हैं जो नहीं पढ़ते, रोज़ा रखते हैं बाकी नमाजें पढ़ते हैं तरावी नहीं पढ़ते, क्या हुआ है आया के? इनका ज़रा जवाब दे दूं। इनका सवाल था कि अजान फजर की अजान हो रही है, खा रहे हैं और बहुत सारे घरों में बहुत सारे ख़वातीन इस दौर में, तो खैर पढ़े लिखे लोग ज़्यादा हैं उनको होश आ जाना चाहिए, समझ लेना चाहिए, दुनिया पूरी दुनिया के सब मसाइल समझ रहे हैं और रोज़ा खोलने और बंद करने का नहीं समझ रहे, सिर्फ इतना अकल की कमी रह गई थी रोज़े के साथ। हाँ कहना चाह रहा था, कहते हैं कि अजान के शुरू में बंद करना ज़रूरी नहीं है, अजान के एंड में बंद कर सकते हैं, ऐसा भी एक अगलातुल अवाम में मसला है। हालांकि रोज़ा खोलने और बंद करने का ताल्लुक अजान से नहीं है, बेशक आप सफ़र में हो अजान की आवाज़ कहाँ से आएगी, आप सहरा में सफ़र कर रहे हो अजान की आवाज़ कहाँ से आएगी, तो इस्लाम किसी जगह में एक तरह का हुक्म दूसरे जगह में और तरह का हुक्म नहीं देता, हर एक के लिए एक उसूल होता है। तो उसूल क्या है, सूरज डूबने से रोज़ा खोलने का ताल्लुक है, सुबह सादिक से रोज़ा बंद करने का ताल्लुक है। सुबह सादिक यहाँ की जो अजान का वक्त है वो सुबह सादिक के फौरन बराबर अजान शुरू हो जाती है शाफई और मालिक की मसलक के मुताबिक, तो हमारे अहनाफ के लिए यहाँ फजर की जो अजान होती है उससे पहले तक खाना खाने की इजाज़त है, क्योंकि हमारे यहाँ ज़्यादा नहीं 3 मिनट का फ़र्क पड़ता है, हमारे नज़दीक 3 मिनट के बाद है, इनके नज़दीक 3 मिनट पहले है, मौसम के हिसाब से कभी 2-2.5 मिनट का भी हो जाता है, बहरहाल इनके अजान देने से पहले तक खा सकते हैं। और ये निशानी इसलिए बता रहा हूँ ताकि आपको वो शफक देखने की ज़रूरत ना पड़े, सुबह सादिक पहचानने की ज़रूरत ना पड़े, एक इस दौर में अच्छी निशानी है कि फजर के वक्त यहाँ जब अजान हो उससे पहले खाना बंद कर रहा हूँ, अगर अजान के दौरान खाना जारी रखा तो आपका रोज़ा ना होगा। दूसरी तरफ अजान हो जाए ये एक निशानी है ग़ुरूब आफ्ताब की, ग़ुरूब आफ्ताब हो जाए तो रोज़ा खोल लेना चाहिए, अजान की आवाज़ आती है लाउड स्पीकर ख़राब है क्या करेंगे, तो
हमें वक्त पहचानना चाहिए, ग्रुप हो गया तो रोजे में जल्दी करे रोजा। अच्छा मजे की लतीफे की बात बताऊँ, मैं भी इमामत करता रहा एक अरसा, मुअज्जिन साहब भी अजान देते थे, तो मुअज्जिन ने मुझसे पूछ बैठा एक मरतबा के हजरत अब क्या करें, मैंने तो अजान देना है, वक्त हो गया, अब मेरे अजान की आवाज़ सुन के लोग रोज़ा खोलेंगे, मैं तो ऐसे ही अजान देना शुरू कर दूंगा तो फिर मेरा क्या हुक्म होना होगा, इफ्तारी तो मुझे भी जल्दी करनी चाहिए। तो गौर और फिक्र के बाद उसको जवाब यही दिया गया है कि पहले खुद खा लो, पहले खुद खा लो, फिर लोगों को खिलाने की बंदोबस्त करो, अजान देना शुरू करो। तो कहने का मतलब ये है आप अजान के लिए जो इंतजार कर रहे हो वो अजान देने वाला भी अजान से पहले खा चुका है। वाखिर दावा यानि अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। शहजाद साहब का सवाल फिर कभी मौका मिला।